जय श्री राम। स्वागत है आप सबको मेरे इस प्यारे से वीडियो में। और शाम के समय मैं आई हूँ मेरे किचन गार्डन की तरफ। और आज ये देख सकते हैं आप, बादल हो रहे हैं आसमान में। और देखते हैं, और मैंने ले लिए हैं बगिया से फूल पूजा के लिए। और ये देख सकते हैं गर्मी की सब्जी के लिए तैयार हो चुकी है ज़मीन। और ये देखिए डॉग्स ही डॉग्स।